हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी इस वीडियो में। फ्रेंड्स, एसएससी सीएचएसएल के द्वारा 2020 वाले जो कैंडिडेट है उनके लिए टाइपिंग टेस्ट से लेकर एक छोटी सी यहाँ पे अपडेट प्रोवाइड कराई गई है। ठीक है, सीएचएसएल 2020 वाले कैंडिडेटों का टाइपिंग टेस्ट 1 जुलाई को होना है, जैसा कि आपको पता होगा। तो उन कैंडिडेटों के सेंट्रल रीजन के द्वारा आप यहाँ पे देख सकते हो कॉल लेटर वगैरह प्रोवाइड करा दिए गए हैं। ठीक है, स्टेटस उनका। तो लेकिन अभी उनके लिए एक अपडेट है फ्रेंड्स, जो कैंडिडेट यहाँ पे डिसेबिलिटी रखता है इस टाइपिंग टेस्ट को देने में, ठीक है, तो उनके लिए यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। वो अपनी टाइपिंग में छूट लेना चाहता है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा वो यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, तो मैं आपको नोटिफिकेशन कंप्लीट बता देता हूँ। चलिए नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। उससे पहले अगर वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स लाइक करके जरूर जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको लगातार इस चैनल पर मिलती रहेगी। चलिए अब नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हो। इस नोटिफिकेशन में आप इजीली देख सकते हो सीएचएसएल वाले कैंडिडेटों के लिए है, और जो उम्मीदवार टाइपिंग टेस्ट में उपस्थित होने और टाइपिंग टेस्ट में छूट प्राप्त करना चाहते हैं तो उन कैंडिडेटों के लिए ये प्रोवाइड कराया गया है। तो देखिए, टायर 2 उत्तीर्ण उम्मीदवार जो बेंचमार्क विकलांगता वाले व्यक्ति हैं, जो शारीरिक अक्षमता के कारण दृष्टि, यहाँ पे आप देखिए, शारीरिक अक्षमता के कारण टाइपिंग टेस्ट देने के लिए अस्थायी रूप से अयोग्य होने का दावा करते हैं। तो उन कैंडिडेटों के लिए यहाँ पे आपको जो प्रोसेस फॉलो करनी होती है वो इसमें बताया गया। ठीक है, तो टाइपिंग टेस्ट में सम्मिलित होने में आपको अगर छूट चाहिए फ्रेंड्स, आप अगर टाइपिंग टेस्ट नहीं देना चाहते हो, अगर आप शारीरिक अक्षमता उसमें रखते हो, ठीक है, अपनी विकलांगता रखते हो किसी प्रकार की, तो ठीक है, तो उसके लिए आप यहाँ पे देखिए, टाइपिंग टेस्ट में सम्मिलित होने से छूट लेना चाहते हैं, उन्हें निम्नलिखित दस्तावेजों की स्कैनिंग की गई प्रतियाँ ईमेल यहाँ पे ये दी गई है फ्रेंड्स एसएससी के द्वारा। इस ईमेल पे 29/6/2022 तक भेजने की आवश्यकता। ठीक है, तो उन कैंडिडेटों को यहाँ पे जो नीचे दस्तावेज दिए गए वो दस्तावेज आपको इस ईमेल आईडी पर उनके स्कैन करके और 29 जून तक भेज देने हैं। ठीक है, तो इस तरह की एक अपडेट थी। और वो डॉक्यूमेंट्स देखिए आपको यहाँ में दिया गया फ्रेंड्स, नीचे देख सकते हो आप इजीली। सक्षम चिकित्सा प्राधिकारी, जो फ्रेंड्स कोई डॉक्टर है, यानी सरकारी व्यवस्था देखभाल संस्था के सिविल सर्जन से निर्धारित रूप से। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखिए परीक्षा की जो सूचना अनुक्रमांक अनुलग्न आप वहाँ पे देख सकते हो, नोटिफिकेशन में वो दिया गया है। और टाइप आप इसका ये नंबर देख सकते हो। ठीक है, और टाइपिंग में छूट की जो मांग है वो करने वाले हैं उनके लिए यहाँ पे प्रमाण पत्र है, वो आपको चिकित्सा अधिकारी के द्वारा वो प्रमाण पत्र वहाँ से बनवाना होगा। ठीक है, और उसके बाद आपको दूसरा यहाँ पे देख, परीक्षा की सूचना का अनुलग्न एक यहाँ पे आप देखिए 10 और 12 के अनुसार निर्धारित रूप में विकलांगता प्रमाण पत्र जैसा कि लागू हो। ठीक है, आप नोटिफिकेशन में देखिएगा यहाँ पे 10 और 12, ठीक है, 10 और 12 के इसमें दिया गया है विकलांगता जो प्रमाण पत्र होता है वो किस तरीका का बनाया गया है, वो आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, और इस नोटिस के साथ संलग्न प्रारूप अनुसूचना प्रमाण पत्र, अब ये जो वाला है फ्रेंड्स, ये यहाँ पे नीचे दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये आपको अपना जो शपथ पत्र है वो भरना होता है फ्रेंड्स, और ये फिर आपको यहाँ पे ईमेल करना होता है इनको स्कैन करके। ठीक है, ये शपथ पत्र इसमें जो दिया गया है। ठीक, अब यहाँ पे देखिए, उम्मीदवार को दस्तावेज सत्यापन के समय आयोग के समक्ष इन सभी दस्तावेजों को मूल रूप से प्रस्तुत करना आवश्यक है। फ्रेंड्स, आपको ये जो दस्तावेज है ये आप वहाँ पे भी आपको मूल रूप से ले जाने होंगे। पहले ईमेल पे भेजना है, 29 तारीख लास्ट है इसकी, और आपको जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स उस समय भी ले जाने होंगे। ठीक है, यदि कोई उम्मीदवार प्रमाण पत्र सत्यापन के दौरान इन सभी को अगर नहीं ले जाता तो वो विफल घोषित कर दिया जाएगा। ठीक है, और आयोग उनको उम्मीदवारी जो है ख़त्म कर देगा वहीं। ठीक है, तो इस तरह की इसमें एक अपडेट है फ्रेंड्स, और आगे आप यहाँ पे देख सकते हो। आगे यहाँ पे स्पष्ट दिया फ्रेंड्स, आप 29 तारीख तक अपना ये सारा भेज देना फ्रेंड्स, और इसके अलावा आपको कोई तरीका नहीं है इस तरीक़ा से छूट लेने के लिए। ठीक है, तो ये इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराई गई थी। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। जय हिंद।